नमस्कार दोस्तों, काद्यांश किचन में आपका स्वागत है। दोस्तों, जब मौसम बदलता है तो सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार ये सारी चीज़ें और इन्फेक्शन साथ में आ जाता है तो बहुत बुरा हाल होता है। बॉडी में पेन होता है, गला खराब हो जाता है, गले में दर्द होता है, हमारे आंतों में दर्द होता है, जब हम खांसते हैं बुखार हो जाता है। तो उन सब के लिए मैं 3 तरीके के ज़बरदस्त काढ़े लेकर के आई हूँ और इसे आप बच्चे, बड़े सभी को दे सकते हैं। तो सबसे पहले वाला जो मेरा काढ़ा है उसके लिए मैंने एक छोटा टुकड़ा अदरक ले लिया है, 2 हरी इलायची, 4 मैंने काली मिर्च के दाने ले लिए हैं, 2-3 लौंग ले ली है और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का। इन सबको हम कूट लेंगे। तो कूटते समय इस तरीके से आप हाथ लगा लें ताकि इधर उधर उछल के ना गिरे। और ये सारी चीज़ें दोस्तों बहुत ही फ़ायदेमंद हैं, तासीर में गर्म होती हैं तो हमारी बॉडी को हीट देगी, जुकाम बुखार चीज़ों से हमें बचाएगी। तो सबसे पहले मैंने एक पैन में डाल लिया है 1 कप पानी और उसमें मैंने ये जो अभी कूटी हुई चीज़ें थी वो डाल ली हैं। साथ ही मैं इसमें 3 से 4 पत्ते डाल रही हूँ तुलसी के और थोड़ी-सी हल्दी। तो जब हम हल्दी डालते हैं तो ये हमारी बॉडी के पेन को ख़त्म कर देता है। 1/4 छोटी चम्मच मैंने अजवाइन डाल दी है जो बहुत ही तासीर में गर्म होती है और बलगम को पिघलाने में हेल्प करती है। मैंने नमक डाल दिया है। नमक खांसी जुकाम के लिए बहुत ही आराम देता है तो इसीलिए नमक ज़रूर डालें। हरी इलायची दोस्तों बुखार में आराम देती है और दालचीनी जो है सर्दी खांसी में आराम देती है आपको। और इसे अब हमें उबाल लेना है। तो उबाल आने के बाद में आप इसे लो हीट पे लगभग 5 से 7 मिनट के करीब इसे उबाल लें। तो ये 1 कप का 3/4 कप रह जाएगा और उसके बाद में हम इसे छान लेंगे और इसे हम गर्मा गर्म ही पिएंगे। दिन में आप 3 बार इसे पिएंगे। बड़े हैं तो 1 कप पी सकते हैं और छोटे बच्चे हैं तो आप इसे 1/4 कप दें बच्चों को और 1 साल के ऊपर के बच्चों को आप दे सकते हैं। और तो अब आप कहेंगे ये कड़वा काढ़ा कौन पिएगा, तो इसे मीठा करने के लिए हम इसमें शहद डाल देंगे या फिर आप गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। गुड़ को क्रश करके भी आप डाल सकते हैं। तो ये ज़बरदस्त हमारा काढ़ा तैयार हो चुका है। तो दोस्तों अब मेरा दूसरा जो काढ़ा है उसके लिए मैं काली मिर्च, अदरक, नींबू और तुलसी के पत्तों का यूज़ कर रही हूँ। काली मिर्च हमारे ख़राब गले के लिए हेल्पफुल होती है। गले में जब दर्द होता है तो उसके लिए काली मिर्च काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो यहाँ मैंने लिया है अदरक और काली मिर्च, इसे मैं कूट लूँगी। तो लगभग एक छोटी आधी इंच के करीब मैंने अदरक लिया है, 4-5 मैंने काली मिर्च के दाने लिए हैं और इसे मैं क्रश कर लूँगी। और एक पैन में मैंने आधा कप पानी डाला है। आधा कप पानी में हम डाल देंगे अदरक और काली मिर्च कुटी हुई और लगभग 3-4 हम इसमें तुलसी के पत्ते डाल देंगे और उबाल आने के बाद में लो हीट पे हम इसे पकने देंगे। तो क्योंकि ये काढ़ा है तो लगभग 5-7 मिनट आप ज़रूर इसे उबाल लें और फिर आप इसे भी दिन में 3 बार पिएंगे तो आपको 1-2 दिन में आराम मिल जाएगा। सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है तो हमारे बॉडी में पेन शुरू हो जाता है और बुखार भी उसी पेन की वजह से आ जाता है। तो इन्हीं से हमें रिलीफ पाने के लिए घर पे जो देसी तरीका होता है उससे हम आराम पा सकते हैं। और मैंने इस काढ़े को और टेस्टी बनाने के लिए इसमें थोड़ा शहद डाल दिया है और शहद वैसे भी गले को आराम देता है तो अपने टेस्ट के हिसाब से हम डाल सकते हैं। और छोटे बच्चों को 1/4 कप दें और इसमें थोड़े से ड्रॉप्स हम नींबू को डाल देंगे जो कफ कंजेशन को कट करने में प्रॉपर हेल्प करता है। और मिक्स करें और इसे गर्मा गर्म पिए जैसे हम चाय पीते हैं। ये सभी काढ़े हमें गर्मा गर्म ही पीने हैं, एक एक सिप करके। और जो तीसरा काढ़ा है दोस्तों उसमें मैंने ज़ीरे का यूज़ किया है, ज़ीरा, अदरक और तुलसी के पत्ते। तो यहाँ पे मैंने तुलसी के पत्तों की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखी है। तुलसी के पत्ते खांसी जुकाम बुखार में बहुत ही हेल्प करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन में मैंने आधा कप पानी डाल दिया है। इसमें 1 छोटी चम्मच मैं ज़ीरा डाल रही हूँ। दोस्तों ज़ीरा जो होता है वो वायरल इन्फेक्शन से फाइट करने में हेल्प करता है। और इसमें थोड़ा सा मैंने अदरक को क्रश करके डाल दिया है। छोटा सा एक आधा इंच के करीब अदरक को आप क्रश कर लें और 4-5 आप तुलसी के पत्ते इसमें डाल दें। गैस का फ्लेम ऑन करें और इसके बाद में इसे उबाल आने के बाद में 5-7 मिनट के लिए लो हीट पे आप इसे पका लें। और छोटे बच्चों को अगर आप दे रहे हैं, 1 साल के ऊपर के बच्चों को दे रहे हैं तो आप 1/4 कप दे सकते हैं और बाकी बड़े अगर ले रहे हैं तो आधा कप या 1 कप तक ले सकते हैं। और दिन में 3 बार लेंगे तो बहुत ही आराम मिलता है।
सोने से पहले ज़रूर पीजिए, पी करके सो जाना है। इससे आपको आराम मिलता है, या दिन में जब भी रेस्ट कर रहे होते हैं उस टाइम पे पी करके रेस्ट करें। दोस्तों इस काढ़े में मैंने ज़ीरा को इसी डाला है क्योंकि ये इन्फेक्शन से फाइट करता है और हमारी बॉडी के इम्यूनिटी को बढ़ाता है। इसे हम छान लेंगे और गर्मा गर्म एक एक घूंट करके हम इसे पी लेंगे। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को मेरे ये काढ़े पसंद आए होंगे, बहुत ही आरामदायक है। ये तीनों काढ़े बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदेमंद हैं, आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपने प्यारे से कमेंट्स आप हमारे साथ में शेयर कर सकते हैं। कोई भी सजेशन या सुझाव आपके हों तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, स्टे कनेक्टेड।